अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, देखें जनाब आज एक तगड़ी वीडियो के साथ आपके पास लवबर्ड की तगड़ी एवरी। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास क्रीमिनो, अल्बाइनो, डैकिनो की बड़े अरसे से कॉलोनी लगी हुई है और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी ब्रीड भी आ रही है। तो आप ये दे सकते हैं में, ये देखें जी माशाल्लाह से क्या बात है, माशाल्लाह जी।